हेलो दोस्तों, मैं आपको चिकन का रोस्ट बनाने बताती हूँ। अगर आपको चिकन ना मिले तो आप सोयाबीन भी का भी बना सकते हैं रोस्ट। मैं आपको दोनों का एक साथ बनाने बताती हूँ, चिकन रोस्ट और सोयाबीन रोस्ट। ये बता रही हूँ मैं कि चिकन रोस्ट में क्या क्या मिलाना है। ये है कॉर्नफ्लावर, ये है मैदा, ये है अदरक लहसुन का पेस्ट, ये है मिर्ची लहसुन, हरी हरी धनिया का पेस्ट है। ये चिकन दोस्तों, इसमें कॉर्नफ्लावर मिलाती हूँ 1 चम्मच, 2 चम्मच मैदा, इसमें ये हरी धनिया और मिर्ची और प्याज का पेस्ट है 1.5 चम्मच मिलाया है मैंने। लहसुन अदरक का पेस्ट है दोस्तों, इसको मैं मिलाती हूँ इसमें चिकन में। अब इसमें नमक मिला देती हूँ, अपने स्वाद अनुसार नमक मिला लीजिए। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। इसमें थोड़ा रंग डाल देती हूँ अच्छा दिखने के लिए। ये रंग मैंने डाला है 1/2 चम्मच से भी कम होगा, आप अपने अंदाज से डाल लीजिए कितना में कलर अच्छा आ रहा है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसको 10 मिनट रख देती हूँ मिक्स करके, फिर इसके बाद हम फ्राई करेंगे। मैंने इसमें चिकन रोस्ट में मिलाया है, तब वही चीज़ मैं इसमें भी मिलाऊंगी। आप भी चिकन रोस्ट बनाइए और सोयाबीन रोस्ट बनाइए। आपको चिकन ना मिले तो रोस्ट सोयाबीन जैसा, सोयाबीन का भी बना ले। मैंने गरम मसाला मिलाया इसमें और मिला देती हूँ इसमें और चिकन में भी। अब इसको मिक्स कर लेंगे, गरम मसाला को मिक्स कर देंगे, इसको भी अच्छा से मिक्स कर देंगे। ये देखिए मैंने कढ़ाई में तेल डाला है, अब ये अच्छा से गर्म हो चुका है। मैं इसको रोस्ट को तल फ्राई करने के लिए डाल रही हूँ। ये अच्छे से धीमी आंच में इसको फ्राई होने दीजिए, ये अच्छे से ताकि गल जाए रोस्ट, अच्छा से चिकन रोस्ट गल जाएगा। उसके बाद एकदम ब्राउन हो जाएगा तब इसको निकाल लेंगे। मैं इसको पलट देती हूँ, एक साइड हो गया है ये अच्छा से पक चुका है। देखिए ब्राउन हो रहा है ना, ब्राउन ये अच्छा से पक चुका है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ बर्तन में। रोस्ट फ्राई हो चुका है, अब मैं ये सोयाबीन का रोस्ट फ्राई कर दूंगी। ये देखिए पक चुका अच्छे से सोयाबीन रोस्ट, अच्छा दिख रहा कलर, खाने में भी अच्छा है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। रोस्ट है दोस्तों, ये तैयार हो चुका है, करते हैं चटनी के साथ, टमाटो सॉस के साथ। ये सोयाबीन रोस्ट है, इसको भी आप खा सकते हैं चटनी के साथ या किसी चटनी के साथ या सोया टमाटो सॉस।